नमस्कार, स्वागत है आपका दुनिया का सबसे तेज न्यूज नेटवर्क सहगल न्यूज में। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि बारिश जो है अपना प्रकोप धारण कर चुकी है और नाला देख पा रहे हैं यहाँ पे चारों तरफ बारिश की बारिश, चारों तरफ घोर अंधेरा छा रहा है मन में। और एक संयम रख के हम यहाँ खड़े हुए कि पता नहीं कब बुलावा आ जाए। और अपनी अब मेरे साथ मित्र मेरे साथ सूरज सर है कैमरामैन, इनका जो प्रोफेशनल कोर्स है वो बीच में ही है बारिश में रिकॉर्ड करने का। और आप देख पा रहे हैं कि उधर देखिए गाड़ी, वो देखिए 407 डूब चुका है, पूरा डूब चुका है। देखिए मौत का ये मंजर मौत का ये मंजर खौफनाक। गंगा में गुस्सा आया क्यों।